ओ नो, ओ नो, ये क्या हो गया? ओ यू, ये तो शेर है और ये तो बाघ है। ओ नो, इन्होंने बेबी को और उसकी मम्मी को घेर लिया है। ओ ये देखो, ये बेबी की मम्मी है और ये बेबी है। इनको शेर और बाघ ने घेर लिया है। अब हम क्या करें? हमें इनकी मदद करनी होगी। तो चलो जल्दी से कोई किसी की मदद लेकर आते हैं। ओ वाह डोरेमोन, ओ बनी खरगोश, ओ वाह तुम्हारे पास तो बहुत अच्छी गन है। मैं ये गन ले जाऊं? हाँ तुम ले जाओ। ठीक है, मैं अभी तुम्हें लौटा दूंगा। वाह ये देखो हमारे पास कितनी बढ़िया गन है। इससे हम दोनों को भगा देंगे। चलो भागो, चलो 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 भागो, चलो हटो। वाह ये देखो दोनों लोग कितने खुश हो गए। हमने इस गन से दोनों को भगा दिया है। चलो इसे वापस दे देते हैं। ये लो। ओ ये क्या है? ओ ये देखो, ये तो बहुत अच्छा पर्स है। ये लगता है बेबी की मम्मी का पर्स है। चलो इसे लौटा देते हैं। वाह ये देखो। ओ बेबी की बास्केट कहाँ है? ओ ये देखो, ये रही बेबी की बास्केट। चलो बेबी को बास्केट में रखते हैं। चलो चलो चलो। वाह ये देखो, बेबी बास्केट में कितना अच्छा लग रहा है। ओ बेबी का खिलौना कहाँ है? ओ वाह ये देखो, ये है बेबी का खिलौना। वाह बहुत अच्छा लग रहा है। ये देखो, चलो इसे बेबी को देते हैं। चलो ये लो। वाह ये देखो कितना बढ़िया झूला है। ये भी बेबी का है। चलो ये देखो, इसे चलाते हैं। वाह ये देखो। वाह ये तो बहुत ही बढ़िया है। ये तो बहुत बढ़िया चल रहा है। चलो इसको बेबी को देते हैं। ये लो बेबी, ये तो तुम्हारा ही खिलौना है। वाह ओ नो, ओ नो, बेबी को लगता है भूख लग गई है। हमें जल्दी से बेबी के लिए कुछ खाने के लिए लाना होगा। तो चलो चलते हैं। चलो। वाह ये देखो कितना बड़ा डंप ट्रक है। चलो इसमें बैठ के चलते हैं। वाह चलो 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 जल्दी से चलते हैं। चलो चलो चलो। ओह वाह ये देखो, ये क्या है? ये तो कुरकुरे है, ये भी कुरकुरे है और ये तो पार्ले जी है। वाह वो भी तीन तीन। वाह ये तो पल्स चॉकलेट है और ये भी कुरकुरे है और ये तो बजाने वाला बाजा है। ये कौन है? ये तो दुकानदार लगता है। चलो इससे बात करते हैं। ओ भाई साहब, हमें अपने बेबी के लिए इस खाने का सामान चाहिए। क्या मैं ये खाने का सामान ले जा सकता हूँ? मैं इसके लिए आपको पैसे देने होंगे। ठीक है, मैं पैसे लेकर आता हूँ। शू, ये लीजिए भाई साहब आपके पैसे। ठीक है, इसे दुकान में रख दो। इसे रख देते हैं और चलो ये सारा सामान अपने ट्रक में रख लेते हैं। चलो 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 जल्दी से। सबसे पहले पार्ले जी को रखते हैं। वाह ये देखो, हमने इसे रख लिया है। चलो पार्ले जी उठाते हैं। वाह ये देखो कितना अच्छा लग रहा है। चलो ये सारी चॉकलेट्स ले लेते हैं। चलो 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 इसे भी ट्रक में रखते हैं। वाह ये देखो कुरकुरे, इसको भी रख लेते हैं अपने ट्रक में। ये भी रख लेते हैं। वाह हमने सारा सामान अपने ट्रक में रख लिया है। इसको भी रख लेते हैं। वाह चलो इसे लेकर बेबी के पास चलते हैं। चलो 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 चलो। वाह ये देखो, ये हम पहुंच गए अपने बेबी के पास। ये लो बेबी, तुम्हारे लिए कुरकुरे लेकर आए हैं। ये लो, तुम इसे खा सकते हो। वाह बेबी तो बहुत खुश हो गया है। चलो इसको और कुरकुरे देते हैं। ये लो बेबी तुम्हारे लिए। ये देखो, मैं तुम्हारे लिए पार्ले जी लेकर आया हूँ, बहुत बढ़िया। वाह ये लो तुम्हारे लिए और पार्ले जी। और ये भी है। वाह और ये देखो, मैं तुम्हारे लिए कितनी सारी चॉकलेट्स लाया हूँ। वाह ये लो चॉकलेट। और मैं तुम्हारे लिए बाजा भी लेकर आया हूँ। वाह इसे बजा कर तो दिखाओ। वाह बेबी तो बहुत अच्छे से बाजा बजा रहा है। ओ बेबी बहुत ही खुश लग रहा है और बेबी की मम्मी भी बहुत ही खुश लग रही है। ओ नो, ओ नो, बेबी फिर से रोने लगा। ओ लगता है ये कुरकुरे बहुत ही तीखा है। इसे खाकर बेबी को प्यास लग गई है। हमें उसे पानी पिलाना होगा। चलो पानी लेकर आते हैं। ओ ये देखो, यहाँ पे गिलास है। वाह इसमें तो पानी है। चलो बेबी को इसे पिलाते हैं। ये लो बेबी, पानी पी लो। वाह बेबी तो बहुत अच्छे से पानी पी रहा है। लगता है इसे प्यास लगी थी। ओ बेबी का पेट तो भर गया। वाह बेबी बहुत ही खुश लग रहा है। अब बेबी का मन कर रहा है घूमने के लिए। तो चलो आज बेबी को मेले में लेके चलते हैं। चलो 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 चलो। वाह इसे ट्रक में रखते हैं। ओ डोरेमोन, तुमको भी घूमने जाना है? चलो तुमको भी अपने ट्रक में रख लेते हैं। वाह चलो इसको भी अपने ट्रक में रखते हैं। वाह ये सब तो ट्रक में बैठ गए हैं। चलो ट्रक लेके चलते हैं। चलो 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 चलो। ओ वाह ये क्या है? ये तो टिंटिन ट्रेन है। वाह ये देखो, इसे चलाते कैसे हैं? चलो इसे चालू करते हैं। वाह ये देखो। वाह ओ नो, ओ नो नो नो, ये क्या हो गया? ओ नो, यहाँ तो पेड़ गिरे हुए हैं। ट्रेन को बंद करते हैं जल्दी। ओ नो, ट्रेन का एक्सीडेंट हो गया। जल्दी से पेड़ को हटाते हैं। चलो पेड़ों को हटाओ। चलो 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 चलो। हमने सब पेड़ों को हटा दिया है। अब ट्रेन को चालू करते हैं। चलो। वाह ये देखो। ओ नो,
हमारी तो ट्रेन पलट गई है, इसे सीधा करते हैं। ओह वाह, ये देखो ट्रेन तो यहाँ पे जुड़ गई है। चलो इसको चालू करते हैं। वाह, ये देखो ट्रेन तो बहुत अच्छे से चल रही है। ये देखो, वाह, ओ वाह, ओ ये देखो, ये तो स्टेशन है। वाह, ये तो लाइट है और ये भी लाइट है। और ये देखो ट्रेन कितनी अच्छे से चल रही है। वाह, चलो अपने बेबी को घुमाने लेके चलते हैं। ओ नो, ये क्या है? ओ वाह, ये तो डोरेमोन है। ये क्या कर रहा है? ये देखो, ये क्या है? वाह, ये देखो, ये कैसे बाजा बजा रहा है। वाह, ये तो बहुत अच्छे से बाजा बजा रहा है और ये कितना बढ़िया हिल रहा है। वाह, लगता है ये भी बहुत खुश है। वाह, चलो अपने बेबी को आगे लेके चलते हैं। चलो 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 चलो। ओ वाह, ये क्या है? ओ ये देखो कितनी सारी गाड़ियाँ। ओ ये तो एयरप्लेन है। ओ ये तो बड़ा वाला एयरप्लेन है। और ये कौन है? ये तो दुकानदार लगते हैं। ये इन गाड़ियों को बेच रहे हैं। हमारे बेबी को गाड़ियाँ बहुत पसंद है। हम ये सारी गाड़ियाँ खरीद लेंगे। हमको सारी गाड़ियाँ चाहिए, पर इसके लिए आपको पैसे देने होंगे। ठीक है, हम पैसे लेकर आते हैं। ये लीजिए आपके पैसे। ठीक है, अब आप गाड़ियाँ ले जा सकते हैं। चलो सारी गाड़ियों को अपने ट्रक में रख लेते हैं। चलो। वाह, ये देखो, वाह कितनी बढ़िया बढ़िया सुंदर गाड़ियाँ हैं। चलो प्लेन को भी रख लेते हैं। वाह, सब प्लेन को अपने ट्रक में रख लेते हैं। चलो चलो चलो, जल्दी जल्दी। वाह, इस बड़े वाले को भी रख लेते हैं। ये देखो, वाह हमारे पास तो बहुत सारी गाड़ियाँ हो गई। चलो अब लेके चलते हैं इनको। चलो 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 चलो। ओह नो, ये क्या है? ओह नो, ये देखो, ये जेसीबियाँ कैसे लड़ रही हैं। चलो इसकी मदद करते हैं। चलो पीछे हटो। चलो नीचे आ जाओ। तुम दोनों लड़ो मत आपस में, ठीक है? दोनों को दोस्ती करनी होगी। चलो दोस्ती कराते हैं। वाह, अब दोनों की दोस्ती हो गई है। दोनों आपस में नहीं लड़ेंगे अब। ओह वाह, ये क्या है? ये तो बैल है। और ये देखो इसके पास कितनी अच्छी गाड़ी है। वाह, चलो इसको चलाते हैं। ओह वाह, ये देखो ये कहाँ जा रहा है। ओह वाह, ये देखो ये कितना दूर भाग के गया। चलो बेबी को लेके चलते हैं। चलो चलो चलो। ओह नो, ये क्या है? ओह वाह, ये देखो, ये तो बहुत ही बड़ा टैंक है। ओह ये क्या है? ये तो स्पोर्ट्स कार है। इसने इसको कुचल दिया था। ओह नो, तुम दोनों लड़ो मत, तुम दोनों आपस में दोस्ती कर लो। वाह, दोनों में आपस में दोस्ती हो गई है। वाह, दोनों बहुत अच्छे लग रहे हैं। चलो चलो चलते हैं आगे। ओह वाह, ये देखो, ये कितने सारे जानवर हैं। ये तो काऊ है और ये राइनो है। वाह, यहाँ तो हिरण भी है, जेब्रा भी है। वाह, ये देखो यहाँ पे घोड़ा भी है। ये सब कितने अच्छे लग रहे हैं। ओह, ये तो घास चर रहे हैं सब लोग। वाह, ये तो बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। ओह नो, ये क्या हो गया है? ओह ये देखो, यहाँ पे इस गाड़ी ने इसको पलट दिया है। चलो इसको सीधा करते हैं। वाह, ये देखो कितनी अच्छी पीली कार है और ये कितनी बड़ी कार है। वाह, तुम दोनों आपस में दोस्ती कर लो। वाह, ये देखो हमने इसके ऊपर रख दिया है। चलो इसको लेकर जाओ। चलो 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 चलो। वाह, ओ ये देखो, ये क्या है? ये तो बहुत ही बड़ी पीली बस है। वाह, इसमें तो ड्राइवर भी है और कितने सारे लोग इसमें बैठे हुए हैं। इसको चालू कैसे करते हैं? ओ ये देखो, ये इसकी चाबी है। चलो इसको चालू करते हैं। चलो चलो चलो। वाह, ये देखो ये तो चालू हो गई। ये देखो ये कैसे चल रही है। वाह, ये देखो इसमें तो लाइट भी जल रही है। ये कहाँ जा रही है? वाह, चलो बेबी को लेके चलते हैं। ओह वाह, ये देखो ये क्या है? इस गाड़ी के तो टायर टूटे हुए हैं। ये गाड़ी इसकी मदद कर रही है। चलो इसको जाने देते हैं। चलो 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 चलो, तुम लोग जाओ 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 जाओ। ओह नो, ये देखो ये तो गिर गया है फिर से। वाह, ये देखो, ओ ये क्या है? ये तो टेम्पू लग रहा है। चलो इसको भी आगे भेज देते हैं। चलो चलो तुम भी जाओ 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 जाओ। वाह, ये देखो, चलो बेबी को लेकर चलते हैं। चलो चलो चलो। ओह नो, ये देखो ये क्या है? ये तो ट्रक है और इसने कितनी सारी मिट्टी लोड कर रखी है। ओह नो, ये तो फंस गया है यहाँ पे। ओह नो, इसकी मदद करनी होगी। ओह हमारे पास तो जेसीबी है, हम इसकी मदद करते हैं। चलो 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 इसकी मदद करते हैं। वाह, ये देखो हमने इसे बाहर निकाल दिया है। वाह, थैंक यू जेसीबी, तुम यहाँ से जा सकते हो। वाह, ये देखो हमने इसकी मदद कर दी है। चलो इसको मिट्टी गिराते हैं। चलो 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 चलो। वाह, ये देखो ये तो बहुत ही अच्छा लग रहा है। चलो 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 चलो। वाह, बेबी अपने घर पे पहुंच गया है सारा सामान लेके। वाह, ये देखो हमने कितना सारा सामान खरीदा है। ओ बेबी की मम्मी बहुत ही खुश हो गई है सारा सामान देख के। वाह, ये देखो कितनी सारी गाड़ियाँ हैं। वाह, ये देखो कुरकुरे और पार्ले जी।
बच्चों अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसे ही वीडियो देखने के लिए। चलता हूँ, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में।